ये देखें भाई, बहुत ही बढ़िया नरम चुवाई है। आगे वाले थने की जो चुवाई है वो देख लो। अडर बहुत ही बढ़िया है, बिल्कुल ठंडे स्वभाव की गाय देखने को मिलेगी भाई। ये देखें भाई, अडर क्वालिटी है वो आप देख पा रहे हैं। लंबाई ऊंचाई बेजोड़ है। के दिन रह गए आज तारीखा के हिसाब से 8 या 9 दिन। 8-9 दिन रह रहे हैं। हाँ, तो ये देख लो भाई, लंबाई ऊंचाई बहुत ही बढ़िया बढ़िया एम्प की। तो विकी भाई, इसका क्या रेट रहेगा? पहले ब्यात में कितना दूध दे रखा है? 12 लीटर। बिल्कुल क्लियर करके दिखाऊंगा। ये देखें भाई। नमस्कार पशुपालक साथियों, मैं आपका अपना जय सिंह यादव सभी पशुपालक भाइयों का स्वागत करता हूं जी जय सिंह यादव डेयरी फार्म पे। आज की जो वीडियो लेकर के आ रहे हैं भाई, गांव कुंभा, जिला हिसार, हरियाणा, शांति डेयरी फार्म से वीडियो लेकर के आ रहे हैं भाई। आज की वीडियो में आप भाइयों को 3 गायें दिखाएंगे भाई। बहुत अच्छी दूध लाइन की अच्छी गायें हैं, बिल्कुल ठंडे स्वभाव की गायें देखने को मिलेगी भाई। पूरी जानकारी है पशुपालक से लेवाएं भाई। राम राम। राम राम भाई, जय सिंह आपने और सारे यूट्यूब चैनल देखने वाले दर्शक भाई है नबी भाई, बहुत बहुत धन्यवाद। तो विक्की भाई, एक बार अपना पूरा एड्रेस बता दो। अपना गांव कुंभा, तहसील हांसी, जिला हिसार है जय सिंह भाई। मोबाइल नंबर 90 347 56 559। क्या गाय दिखा रहे हो आज? आज 3 है भाई सेल के लिए। 3 है। हाँ जी। रेट है वही वीडियो में हाँ, होगा। वीडियो में हर वीडियो में करा रेट है हर वीडियो में कराएंगे भाई जी। तो एक नंबर पे जो गाय है वो आप देख पा रहे हैं भाई। इसकी लंबाई ऊंचाई बहुत ही शानदार, जो थनों की क्वालिटी है वो भी आप देख लें। तो विक्की भाई, क्या कुछ डिटेल है इस गाय की? सेकंड ब्यात में ब्यारी है जय सिंह भाई। ये दूसरे ब्यात में ब्याई हुई, थोड़ा खोल करके चलाइए ताऊ जी इसको। बहुत ही लंबाई ऊंचाई की जो गाय है वो आप देख पा रहे हैं, बहुत ही शानदार। तो विक्की भाई, इसकी बात करा तो कौन सी नस्ल में आ जाती है? ये जेड ब्लैक कपिला है भाई, प्योर ब्लैक कपिला। कई भैया की मांग थी, बोला विकी भाई कपिला लेके आए की बार, और ब्लैक लेके आ जेड, तो जेडे ब्लैक लेके आए। हाँ भाई, ये देखें भाई, अडर क्वालिटी है वो आप देख पा रहे हैं। लंबाई ऊंचाई बेजोड़ है, बहुत ही शानदार, बिल्कुल ठंडे स्वभाव की जो गाय हैं आप देख पा रहे हैं। तो भाई साहब, ये कै दिन की ब्याई होगी आज? आज 6 दिन की ब्याई होगी जय सिंह भाई। 6 दिन की ब्याई होगी। हाँ जी जी। साथ में काफ क्या है? बछड़ा है भाई। साथ में बछड़ा है। हाँ जी जी। तो ये देख लो जी, बिल्कुल शांत स्वभाव की। तो अडर है बहुत ही बढ़िया। तो विक्की भाई, आज ये 6 दिन की ब्याई है, तो आज मौके पे दूध तैयार कितना? 13 लीटर है भाई। 13 लीटर दूध तैयार है जी। तैयार है। ये देखें भाई, बहुत ही बढ़िया नरम चुवाई है। आगे वाले थने की जो चुवाई है वो देख लो। अडर बहुत ही बढ़िया है। तो 5 में थन का निशान है। ये तो दोनों साइड में होंगे छोटे छोटे थन विक्की भाई? ना यार, ये के साइड में छोटी टीम की इसमें। अच्छा अच्छा, इसमें तो दूध को नहीं आता। गिरले थने की ओर मारना एक बार दाल जी। ये देखो भाई, बहुत ही नरम सॉफ्ट जो चुवाई है वो आप देख पा रहे हो। बाकी भैयाड़ा आए के 2 टाइम 3 टाइम 4 टाइम अपना चुवाई करके हाथ होता है, अपना पूरी संतुष्टि करके ले सको भाई। ये देख लो, बढ़िया चुवाई है। ये देखिए भाई, बाल्टी भरने को नजदीक है, बाकी अपना संतुष्टि कर लेना भैया अपना आकर के। जो दूध बता रहे हो, ये लीटर में है या कांटे का तोल है? ये आज तो लीटर में है भाई। लीटर में है। हाँ जी जी। तो दांत चुवाई की बढ़िया विक्की भाई। एकदम भाई, जैसा मोटा दोहरा थना ना वैसी चुवाई है भाई। बिल्कुल शुद्धि शरीफ गाय है। न्याणा लगवाती होगी? न्याणा लगा, बिना न्याणा काट कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल शुद्धि शरीफ है जी। बहुत ही अच्छी हाइट लंबाई की जो गाय है आप देख पा रहे हैं भाई। 13 लीटर दूध आज मौके पे तैयार है। और कितना दूध निकाल देगी भाई साहब विक्की भाई? जय सिंह भाई 15 प्लस दूध देगी। 15 प्लस निकाल देगी। हाँ जी जी। तो बात करा रेट की, तो भाई साहब जायज सा एक देने वाला रेट और बताओ इसका, अपन जितने की देनी हो। पूरी 75,000 की दे देंगे। 75,000 रुपए की देनी है। हाँ जी, कुछ घाट बाद हो जाएगा मान सम्मान? बिल्कुल करा भाई, मान सम्मान तो हर गौ वंश में करा, इसमें भी कर दे। अच्छा अच्छा। 2 नंबर पे और ले आए जी विक्की भाई। 2 नंबर पे है, इसकी क्या कुछ डिटेल है? ये थर्ड टाइमर बच्चे को जन्म देगी जय सिंह भाई। इसके दिन रह गए आज तारीखा के हिसाब से 8 या 9 दिन। 8-9 दिन रह रहे हैं। हाँ। अच्छा, तीसरी बार भी आओगी? हाँ जी भाई। अच्छा अच्छा। तो ये देख लो भाई, लंबाई ऊंचाई बहुत ही बढ़िया बढ़िया एम्प की। कै दिन रह रहे हैं इसके? 8 या 9 दिन तो ले होगी भाई। 8-9 दिन और ले होगी। हाँ जी। थन बहुत बढ़िया लग रहा है जी। और बिल्कुल टाइट जो अडर है वो देखने को मिलेगा। और बिल्कुल ठंडे स्वभाव की खुली छोड़ रखी है जी। ये देख लो जी, स्वभाव बिल्कुल ठंडे स्वभाव की जो गाय हैं आप देख पा रहे हैं। लंबाई ऊंचाई बहुत ही बढ़िया। ये देखें भी, थोड़ा इधर लेना जी घुमा करके इसको।
तो 8-9 दिन रह रहे हैं भाई इसका। तो दूध की बात करा तो विक्की भाई कितना दूध इसने पिछले ब्यात में दिया है? भाई 14 लीटर दे रखा है जयसिंह भाई। 14 लीटर इसने दे रखा है। हाँ जी जी, ये देख लो जी। तो अब की बार क्या कुछ उम्मीद है, कितना निकाल देगी भाई? 15-16 लीटर दूध तक कम को नहीं रहा। 15-16 लीटर दूध निकाल देगी। हाँ जी, ये देख लो जी। तो विक्की भाई इसका क्या रेट रहेगा? इसके 65,000 है भाई। 65,000 रुपये हाँ जी, आज का रेट है भाई, ब्याज आज के का ऊपर रेट अलग है। हो जाएगा। ब्याने के बाद अलग होगा। हाँ जी जी। तो 3 नंबर पे और ले आए भाई। तो 3 नंबर पे एक और जो गाय है वो आप देख पा रहे हैं, लंबाई ऊंचाई बहुत ही बढ़िया, हाइट मध्यम, लंबाई बहुत अच्छी है जी इस गाय की। ये देख लो। तो ये कौन से ब्यात में है विक्की भाई? ये भाई सेकंड बार ब्याह होगी जयसिंह। दूसरी बार ब्याह होगी। हाँ जी, जी। पहले ब्यात में कितना दूध दे रखा है? 12 लीटर। 12 लीटर दूध इसने पहले ब्यात में दे रखे है। अब की बार कितना निकाल देगी? इब की बार भाई 1-2 लीटर की कैपेसिटी हो रहनी चाहिए गौ माता की। अच्छा, 13 लीटर निकाल देगी। ओ जरूर जी। ये देखें भाई, बिल्कुल ठंडे स्वभाव की और लंबाई बहुत ही बढ़िया जी इसकी। ये देख लो जी। परली साइड में घुमाना जी, जो ऑर्डर है वो और दिखा देता हूँ भाई, बिल्कुल क्लियर करके दिखाऊंगा। ये देखें भाई। तो कितना टाइम रह रहा है इसका बैठने का? इसके 10 दिन रह गए जयसिंह भाई। 10 दिन बैठ के रह रहे हैं जी। ये देख लो, बिल्कुल टाइट जो ऑर्डर है बन के आएगा भाई। कल्ला कल्ला थन है, लंबाई बहुत ही बढ़िया, हाइट मध्यम। दार चुवाई की कैसी है भाई विक्की भाई? 1 नंबर की भाई। बढ़िया चुवाई हाँ है जी जी। तो इसका क्या रेट रहेगा विक्की भाई? इसके भाई देने वाले 52,000 रुपये आज का। 52,000 रुपये की देनी है हाँ जी देनी। जी। तो दाने दोने में क्या कुछ दे रहे विक्की भाई? तो वो है अपना कच्ची गानी की खड़ होगी भाई, जो खेत में घास फूस हो है एक आधी चूरी डाल दिया चने। क्वालिटी उटी गुड़ गाड़ ये कुछ? हाँ ये ताजा ब्याही हो भाई, हफ्ता तक 10 दिन तक दे दिया। अच्छा, उस टाइम दे दो आप। हाँ जी। जी। और ड्राई गाय को क्या कुछ दे रहे हो? ड्राई आप या ना करने की जरूरत है नहीं पड़ती भाई, आओ भाई सेल हो जे। अब वो तो जैसे कि जो ब्याने से पहले कुछ देते हो ना, वो ऐसा कुछ नहीं भाई, जैसे जैल होगी कैल्शियम हो गई, ये तो चल आया कर भाई कैल्शियम की कमी खातिर। जी। तो पशुपालक साथियों, आप भाइयों को 3 गाय दिखाई हैं, रेट बता दिया, दूध बता दिया। कोई भी अगर भाई लेना चाहे तो यहाँ आए, 2 टाइम 3 टाइम 4 टाइम अपने हाथों से चुवाई करें और पूरी संतुष्टि करके खरीद सकते हैं। आज की वीडियो आप भाइयों को कैसे लगी कमेंट में ज़रूर बताना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सभी पशुपालक भाइयों को नमस्कार जी। ये देखें भाई, बहुत ही बढ़िया नरम चुवाई है। आगे वाले थने की जो चुवाई है वो देख लो, अडर बहुत ही बढ़िया है। पहले थने की ओर मारना एक बार दाल जी। ये देखो भाई, बहुत ही नरम सॉफ्ट जो चुवाई है वो आप देख पा रहे हो। बाकी भैया आए के 2 टाइम 3 टाइम 4 टाइम अपना चुवाई करके हाथ होता है, अपना पूरी संतुष्टि करके ले सको भाई। ये देख लो, बढ़िया चुवाई है। ये देखिए भाई, बाल्टी भरने को नजदीक है, बाकी अपना संतुष्टि कर लेना भैया अपना आ करके।